देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। यही सुख जोगन लोग सब कहीं कहाँ, यस भाग सहज सुभाय समाज दो, राम चरण अनुराग। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सब लोग कह रहे हैं कि हम इस सुख के योग्य नहीं हैं, हमारे ऐसे भाग्य कहाँ। दोनों समाजों का श्री रामचंद्र जी के चरणों में सहज स्वभाव से ही प्रेम है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। यही विधि सकल मनोरथ करहीं, बचन स प्रेम सुनत मन हरहीं। सिय मातु ते समय पठाई, दासी देख सुअवसर आई। इस प्रकार सब मनोरथ कर रहे हैं। उनके प्रेम युक्त वचन सुनते ही सुनने वालों के मनों को हर लेते हैं। उसी समय सीता जी की माता की भेजी हुई दासियां कौशल्या जी आदि के मिलने का सुंदर अवसर देखकर आईं। सावकाश सुनि सब सिय सासु, आयऊ जनक राज निवासु। कौशल्या सादर सन मानी, आसन दिए समय समानी। उनसे यह सुनकर कि सीता की सब सासुएं इस समय फुर्सत में हैं, जनक राज का रनिवास उनसे मिलने आया। कौशल्या जी ने आदर पूर्वक उनका सम्मान किया और समयोचित आसन लाकर दिए। सील स्नेह सकल दुहोरा, द्रवहि देख सुन कुलिस कठोरा। पुलक शिथिल तन बारि बिलोचन, मख नख लिखन लगी सब लोचन। दोनों ओर सबके सील और प्रेम को देखकर और सुनकर कठोर वज्र भी पिघल जाते हैं। शरीर पुलकित और शिथिल है, नेत्रों में शोक और प्रेम के आंसू हैं। सब अपने पैरों की नखों से जमीन कुरेदने और सोचने लगी। सब सिय राम प्रीति की सिमूरति, जनु करना बहु बेस बिसूरति। सिय मातु कह विधि बुद्धि बाकी, जो पय फेनु फोर पबिटा की। सभी श्री सीताराम जी के प्रेम की मूर्ति सी हैं, मानो स्वयं करुणा ही स्वयं के वेश रूप धारण करके बिसूर रही हो, दुख कर रही हो। सीता जी की माता सुनैना जी ने कहा, विधाता की बुद्धि कहीं टेढ़ी है, जो दूध के फेन जैसी कोमल वस्तु को वज्र की टाँकी से फोड़ रहा है। अर्थात जो अत्यंत कोमल और निर्दोष है, उन पर विपत्ति ढहा रहा है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सुनिय सुधा देखिए गरल, सब कर तूति कराल। जह तह काकऊ लोक बक, मानस सुकृत मराल। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। अमृत केवल सुनने में आता है और विष जहाँ तहाँ प्रत्यक्ष देखे जाते हैं। विधाता की सभी करतूतें भयंकर हैं, जहाँ तहाँ कौवे उल्लू और बगुले ही दिखाई देते हैं। हंस तो एक मानसरोवर में ही है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सुनि सकोच कह देवी सुमित्रा, विधिगत बड़ि विपरीत विचित्रा। जो सृज पालई हरई बहोरी, बाल केल सम विधिमति भोरी। यह सुनकर देवी सुमित्रा जी की शोक के साथ कहने लगी, विधाता की चाल बड़े ही विपरीत और विचित्र है। जो सृष्टि को उत्पन्न करके पालता है और फिर नष्ट कर डालता है। विधाता की बुद्धि बालकों के खेल के समान भोली विवेक शून्य है। कौशल्या कह दोष न काहू, कर्म विबस दुख सुख क्षति लाहू।
कठिन कर्म गति जान विधाता, जो शुभ अशुभ सकल फल दाता। कौशल्या जी ने कहा, किसी का दोष नहीं है, दुख सुख हानि लाभ सब कर्म के अधीन है। कर्म की गति कठिन दुर्विज्ञेय है, उसे विधाता ही जानता है, जो शुभ और अशुभ सभी फलों का देने वाला है। ईश्वर जाई शीस सबही के, उत्पत्ति स्थिति लय बिसहु अमी के। देवी मोह बस सोची बादी, विधि प्रपंच अस अचल अनादि। ईश्वर की आज्ञा सभी के सिर पर है, उत्पत्ति स्थिति पालन और लय संहार तथा अमृत और विष के भी सिर पर है, ये सब भी उसी के अधीन है। हे देवी, मोहवश सोच करना व्यर्थ है, विधाता का प्रपंच ऐसा ही अचल और अनादि है। भूपति जी अब मरब उरयानी, सोची सखी लख निज हित हानि। सिय मातु कह सत्य सुबानी, सुकृति अवधि अवधिपति रानी। महाराज के मरने और जीने की बात तो हृदय में याद करके जो चिंता करती हैं, वह तो हे सखी हम अपने ही हित की हानि देखकर स्वार्थवश करती हैं। सीता जी की माता ने कहा, आपका कथन उत्तम और सत्य है, आप पुण्यात्माओं के सीमा रूप अवधपति महाराज दशरथ की ही तो रानी हैं, फिर भला ऐसा क्यों ना कहेंगी। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। लखन राम सिय जाहु बन, भल परिणाम न पोच। गहबर हियक कौशिला, मोहि भरत कर सोच। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। कौशल्या जी ने दुख भरे हृदय से कहा, श्री राम लक्ष्मण और सीता वन में जाएं, इसका परिणाम तो अच्छा ही होगा, बुरा नहीं। मुझे तो भरत की चिंता है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। ईस प्रसाद यशीस तुम्हारे, सुत सुत बधु देव सरबारे। राम शपथ में कीन्ही न काऊ, सो कर कहूँ सखी सती भाऊ। ईश्वर के अनुग्रह और आपके आशीर्वाद से मेरे चारों पुत्र और चारों बहुएं गंगा जी के जल के समान पवित्र हैं। हे सखी, मैंने कभी श्री राम की सौगंध नहीं की, जो आज श्री राम की शपथ करके सत्य भाव से कहती हूँ। भरत शील गुण विनय बड़ाई, भायप भगति भरोस भलाई। कहत सारदहु करमति हीचे, सागर सीपक जाहि उलीचे। भरत के शील गुण नम्रता बड़प्पन भाईपन भक्ति भरोसे और अच्छेपन का वर्णन करने में सरस्वती जी की बुद्धि भी हिचकती है। सीप से कहीं समुद्र उलीचे जा सकते हैं। जानऊ सदा भरत कुल दीपा, बार बार मोहि कहूँ महीपा। कसे कनक मनि पारिख पाए, पुरुष परखियहि समय सुभाए। मैं भरत को सदा कुल का दीपक जानती हूँ। महाराज ने भी बार बार मुझे यही कहा था। सोना कसौटी पर कसे जाने पर और रत्न पारखी जौहरी के मिलने पर ही पहचाना जाता है, वैसे ही मनुष्य की परीक्षा समय पड़ने पर उसके स्वभाव से ही उसका चरित्र देखकर हो जाती है। अनुचित आज कह बस मोरा, शोक स्नेह सयान पथोरा। सुन सुर सर सम पावनि बानी, भई स्नेह विकल सब रानी। किंतु आज मेरा ऐसा कहना भी अनुचित है। शोक और स्नेह में सयानापन विवेक कम हो जाता है। लोग कहेंगे कि मैं स्नेहवश भरत की बड़ाई कर रही हूँ। कौशल्या जी की गंगा जी के समान पवित्र करने वाली वाणी सुनकर सब रानियां स्नेह के मारे विकल हो उठी।
देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। कौसल्या कह धीर धरे, सुनहु देवी मिथिलेश। को विवेक निधि बल्लभहि, तुम्हि सकहि उपदेश। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। कौसल्या जी ने फिर धीरज धरकर कहा, हे देवी मिथिलेश्वरी, सुनिए यह ज्ञान के भंडार श्री जनक जी की प्रिया, आपको कौन उपदेश दे सकता है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। रानी रायसन अवसर पाए, अपनी भांति कहब समुझाए। रखिए लखन भरत गवनहि बन, जव यह मत माने महीप मन। हे रानी, मौका पाकर आप राजा को अपनी ओर से जहाँ तक हो सके समझाकर कहिएगा कि लक्ष्मण को घर रख लिया जाए और भरत वन को जाए। यदि यह राय राजा के मन में ठीक जच जाए तो भल जतन करब सुविचारी। मोरे सोच भरत कर भारी, गूढ़ स्नेह भरत मन माही। रहे नीक मोहि लागत नाही। तो भली भांत खूब विचार कर ऐसा यत्न करें। मुझे भरत का अत्यधिक सोच है, भरत के मन में गूढ़ प्रेम है। उनके घर रहने में मुझे भलाई नहीं जान पड़ती। यह डर लगता है कि उनके प्राणों को कोई भय न हो जाए। लख सुभाऊ सुनि सरल सुभानी, सब भय मगन करुण रस रानी। नभ प्रसून झरि धन्य धन्य, धुन शिथिल स्नेह सिद्ध जोगी मुनि। कौशल्या जी का स्वभाव देखकर और उनकी सरल और उत्तम वाणी को सुनकर सब रानियां करुण रस में निमग्न हो गई। आकाश से पुष्प वर्षा की झड़ी लग गई और धन्य धन्य की ध्वनि होने लगी। सिद्ध योगी और मुनि स्नेह से शिथिल हो गए। सबुर निवास बिथक लख रहूं, तब धरि धीर सुमित्रा कहूं। देवी दंड जुग जामिनी बेती, राम मातु सुनि उठी सप्रीति। सारा रनिवास देखकर थकित रह गया, निस्तब्ध हो गया। तब सुमित्रा जी ने धीरज धर के कहा, हे देव, 2 घड़ी रात बीत गई। यह सुनकर श्री राम जी की माता कौशल्या जी प्रेम पूर्वक उठी। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। बेगी पाउ धारी थलई, कसनेह सति भाई। हमरे तो असई सगति, कै मिथिलेश सहाय। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। और प्रेम सही सद्भाव से बोली, अब आप शीघ्र डेरे को पधारिए। हमारे तो अब ईश्वर ही गति हैं अथवा मिथिलेश्वर जनक जी सहायक हैं। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। लख स्नेह सुनि बचन बिनीता, जनक प्रिया गह पाय पुनीता। देवे उचित यस विनय तुम्हारे, दशरथ घर निराम महतारे। कौशल्या जी के प्रेम को देखकर और उनके विनम्र वचनों को सुनकर जनक जी की प्रिय पत्नी ने उनके पवित्र चरण पकड़ लिए और कहा, हे देवी, आप राजा दशरथ जी की रानी और श्री राम जी की माता हैं। आपकी ऐसी नम्रता उचित ही है। प्रभु अपने नीचहु आदरहि, अग्नि धूप गिर सिर तिनु धरहि। सेवक राउ करम मन बानी, सदा सहाय महेशु भवानी। प्रभु अपने नीच जनों का भी आदर करते हैं। अग्नि धुएं को और पर्वत तृण घास को अपने सिर पर धारण करते हैं। हमारे
राजा तो कर्म मन और वाणी से आपके सेवक हैं और सदा सहायक तो श्री महादेव पार्वती जी हैं। रौरे अंग जोग जग को है दीप सहाय कि दिन कर सो हैं। राम जाय बन कर सुर काजू अचल अवधपुर करियहि राजू। आपका सहायक होने योग्य जगत में कौन है? दीपक सूर्य की सहायता करने जाकर कहीं शोभा पा सकता है। श्री रामचंद्र जी वन में जाकर देवताओं का कार्य करके अवधपुरी में अचल राज्य करेंगे। अमर नाग नर राम बाहुबल सुख बसि हैं अपने अपने थल यह सब जाग बलिक कहि राखा दे बिन होई मुधा मुनि भाषा। देवता नाग और मनुष्य सब श्री रामचंद्र जी की भुजाओं के बल पर अपने अपने स्थानों लोकों में सुख पूर्वक बसेंगे। यह सब याज्ञवल्क्य मुनि ने पहले से ही कह रखा है। हे देवी, मुनि का कथन व्यर्थ झूठा नहीं हो सकता। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। अस कहि पग परिपेमयति सियहित विनय सुनाई। सिय समेत सिय मातु तब चले सुआय सुपाई। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। ऐसा कहकर बड़े प्रेम से पैरों पकड़कर सीता जी को साथ भेजने के लिए विनती करके और सुंदर आज्ञा पाकर तब सीता जी समेत सीता जी की माता डेरे को चली। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। जय श्री राम।